वाराणसी में आपका स्वागत है। स्पाइसजेट को एक बार फिर से निर्धारित समय से पहले उड़ान पूरी करने पर गर्व है। अब आप अपने मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए कैप्टन की सीट पर साइन बंद करने तक अपनी कुर्सी पर ही बैठे रहें और कुर्सी की पेटी बांधे रखें। इस यात्रा से संबंधित फीडबैक के लिए आप हमें guestrelation@spicejet.com पर लिख सकते हैं। स्पाइसजेट के साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि आप अपनी अगली यात्रा भी हमारे साथ करेंगे और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को उनकी अगली यात्रा के लिए हमें रेकमेंड करेंगे। आपकी शाम शुभ हो। जय हिंद। Ladies and gentlemen, welcome to Varanasi. SpiceJet is pleased to announce yet another before time arrival. You may now use your mobile phones. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain switches off the fasten seatbelt sign. For feedback